सेवानिवृत्त माजी प्राचार्य युनुस पटेल सर यांचा विशेष सत्कार धुळे शहरातील यंग बॉईज एज्युकेशनल अँड इंडस्ट्रियल सर्कल संचलित मोहम्मदिया बॉईज उर्दू हायस्कूल व ज्युनियर कॉलेज ऑफ सायन्स येथील मुख्याध्यापक प्राचार्य पटेल युनुस बशीर हे नियत वयोमानानुसार सेवानिवृत्त झाले संस्थेच्या व शाळेच्या वतीने त्यांचा सेवापूर्ती सत्कार सोहळा व निरोग समारंभाच्या अनुषंगाने संस्थेचे अध्यक्ष रफीक अहमद अब्दुल मजीद यांच्या संकल्पनेने संस्थेअंतर्गत चालणाऱ्या शाळांमधून सेवानिवृत्त झालेल्या शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मचाऱ्यांचा गेट टुगेदर व स्वागत समारंभ आयोजित करण्यात आला त्याचबरोबर मोहम्मदिया बॉईज उर्दू हायस्कूल व ज्युनियर कॉलेज ऑफ सायन्स यात एक भव्य ग्रंथालयाची स्थापना फैजान अहमद यांच्या हस्ते केली गेली कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी धुळे शहरातील नामवंत व्यक्तित्व मुफ्ती मोहम्मद कासिम जिलानी हे होते तसेच प्रमुख पाहुणे म्हणून जळगाव येथील एकरा एज्युकेशन सोसायटीचे अध्यक्ष अब्दुल करीम सालार व मालेगाव येथील एजाज सर रईस सर अमीन पटेल अकिल अहमद अंसारी फिरोज लाला शेख वसीम अकरम पत्रकार रेहान शेख पत्रकार तव्वाब अन्सारी पत्रकार अनिस खाटी पत्रकार सलीम जैन उल पत्रकार पप्पू सोनी आदी मान्यवर उपस्थित होते वरील सर्व मान्यवरांच्या सत्कार संस्थेचे अध्यक्ष रावसाहेब व संचालक यांच्या हस्ते शाल व पुष्पगुच्छ देऊन करण्यात आले या प्रसंगी अनेक मान्यवरांनी आपले मनोगत व्यक्त केले खास करून संस्थेचे अध्यक्ष रफीक अहमद रावसाहेब यांनी आपले मनोगत व्यक्त करताना सेवा निवृत्तatkarमूर्ती युनुस पटेल सर यांच्या जीवन प्रवास वर्णन करताना त्यांच्या सहवासात बरोबरीने 30 ते 32 वर्षे त्यांच्याबरोबर काम करताना त्यांच्यातील एक चांगला व्यक्तिमत्त्व शिस्तप्रिय उत्कृष्ट प्रशासक असल्याबाबतचे अनुभव त्यांनी सांगितले यावेळी शाळेतील सर्व कर्मचाऱ्यांनी मिळून एक भेटवस्तू संस्मरण म्हणून त्यांना दिली त्याचबरोबर उपस्थित सर्व पाहुण्यांच्या हस्ते त्यांचा सत्कार करण्यात आला या प्रसंगी सत्कार मूर्ती युनुस पटेल सर यांनी आपल्या संस्थेचे अध्यक्ष रफीक अहमद रावसाहेब यांचे सहकार्य लाभल्याने त्यांनी त्यांचे भावपूर्ण शब्दात आभार मानले शेवटी कार्यक्रमाचे अध्यक्ष व प्रमुख पाहुण्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करून त्यांना निरोगी जीवनाच्या शुभेच्छा दिल्या कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन जावेद इकबाल सर यांनी केले तसेच कार्यक्रम यशस्वी व्हावा म्हणून संस्था चालक व शाळेचे प्रभारी मुख्याध्यापक जाकीर शेख सर जाहिद समज सर तसेच शिक्षक शिक्षक इतर कर्मचारी यांनी काम पाहिले लेडीज जींस जैसे आप सभी को तो पता है कि मेरे बैग का बदला था पता हुआ उसके बाद दो महीना पड़े दो महीना एक्सटेंशन होने के बाद फिर एक दिन तो आ ही गया है रिटायर हो और रिटायर का प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह संस्था के जिम्मेदारों की, की जानी से आज तय किया गया उसी के तहत मैं आप लोगों के सामने बातें कहने के लिए खड़ा उन्नीस सौ बयानवे में इस अदाले से मेरा एक अटैचमेंट हुआ जिसमानी तौर पर रूमानी तौर पर सब कुछ इस अदाले के लिए वक्त करने का एक जज्बा उस वक्त अंदर था और वह आखिर कर रहा था माशाला अल्लाह का एक बस बुरा और मुका भी कि नहीं, नहीं। देखो चाहे हमारे फ्रेंड सर्कल हो हमारा समाज हो हम यहाँ काम करते हुए जगह हो जहां से हमारे साथ में जो दिग्विजय होती है और वो टीम और हमारे ख्याल हमारे जज्बात हमारे एम्स एक हो जाते हैं तो यकीन यादव के काम करने में मजा आता है और फिर तो वो मंजिल वो मकसद यकीन हमें मिलता है ऐसे ही मेरी जिंदगी में ये वॉइस इस अदारे के जिनसे मेरा उससे पहले कभी कोई ताल्लुक नहीं था रफी भैया जिन्हें सभी लोग रफी हैं इनसे जुड़ा और वो यानी बोलने में बहुत महसूस होता है कि उनसे मैंने जो भी कुछ सीखा उनसे उन जो भी कुछ रहनुमाई मिली, उसी की बदौलत है इसके काबिल करीब सर और ये ऐसे ही नहीं देखो बारे तो में ये बता दू तो आप जो मान लेंगे किसी वजह से हमारे अगारे में नजर लगे नजर लगने के बाद उस हवाले से वो हट गए उसके बाद कुछ चुनिंदा हम दोस्तों लोगों ने एक नया अगारा स्टार्ट करने का सोचा खास उनकी हिम्मत के लिए कि इस इंसान के अंदर एक जज्बा है समाज के लिए ऐसे कुछ काम करता है और खासकर एजुकेशन पॉलिसी आदमी का बहुत जबरदस्त किरदार है उसको समझते हुए कैरियर डेवलपमेंट करके सेल्फाइना वहां पर आज की पोजिशन में पोजिशन इन्होंने अपनी काबिलियत के मुताबिक लगकर वक्त देकर साबित कर, कर दिए कि वहां आसानी से किसी बच्चे का एडमिशन नहीं होता एक फीस देकर जबकि बहुत सारी स्कूलों तो में फीस लेकिन इसे फायदा होने की वजह से यहां बहुत ज्यादा फीस रखी गई है लेकिन उतनी ज्यादा फीस देकर के एक रिक्शा वाला वहां अपने बच्चे को पढ़ाना चाहता है महज और सिर्फ और सिर्फ का नतीजा है कि वहाँ की एजुकेशन पॉलिसी वहां की जिस तरीके से तालीम देना जरूरी है आज के दौर में उस तरीके से उस टेक्नोलॉजी के साथ तालीम दी जा रही है इसलिए सभी लोगों को वहां पड़ जाता तो आज शहर धुलिया में यंग बॉयज इस अदारे के तहत जो स्कूलें चलती है उसके सबकदोशाजदा के इदाद में यहाँ पर एक अलविदाई तकरीब का प्रोग्राम मनकद किया गया जिसमें तौर से दूल्हा जो है हमारे लूनूस पटेल सर थे जिसका फ़ायदा उठा के हमारे रफीक साहब और उनके साथियों ने यहाँ पर कुछ नुमाए दी कुछ मालेगाँव जलगाँव से हम जैसे तालीमी मैदान में छोटा मोटा काम करने वाले लोगों को भी बुलाया शहर के काफ़ी हजरात मौजूद थे इसाम का एक अगर यहाँ पर इज्तवा हो गया इसके ज़रिए से तो ये कहना पे गलत नहीं होगा सच बहुत अच्छा लगा बहुत तरह की गई और एक पैगाम यहाँ से हम लेके जा रहे हैं कि हर टीचर का हर उस्ताद का हर स्टूडेंट का हर मैनेजमेंट के जिम्मेदार का एक विजन होना चाहिए उसके सामने कोई टारगेट होना चाहिए कि वो किस लिए ये काम कर रहे हैं अगर व्यापार करना है तो बहुत बिजनेस है तालीम में मत आइए अगर आपको आवारा गर्दी करना है तो एडमिशन मत लीजिए अगर आपको ताजर बन के ये, अगर टीचिंग के पेशे को अपनाना है तो खुदा इसको मत अपनाइए क्यों कि ये पेशा इंटरनेशनल रिस्पेक्ट का मालिक है एक डॉक्टर और टीचर पूरी दुनिया में कहीं चले जाए इनको इंटरनेशनल रिस्पेक्ट आती है और हमारे लिए फख्र की बात है कि एक मोमिन के लिए इससे बड़ा सर्टिफिकेट क्या होगा कि एक मौलम कोजूरिया के ज़ान मुबारक से आपने बार बार कहा एक नबी को यह कहने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे मौलम बना कर भेजा जाए नबी का दर्जा कुछ और है लेकिन हजूर पाकलीम का ये कहना ये एक बहुत बड़ा फलसफा है कि मौलम का क्या मकाम है ये नबत वाला पेशा है ये नबियों का पेशा है इसका एहसास हमारे टीचर हज़रा को हो जाए तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में किसी के अच्छे दिन आए ना आए उम्मत मुस्लिम के दिन अच्छे दिन वजह है कि ये ये वो तबका है जो समाज का सबसे हिसाब तबका है आज हम सियासी मुझे माफ़ कीजिएगा सियासी रहनुमाओं से मायूसी हो गई और मैं आगे जाके कहता हूँ कि मत के झगड़ों में हम उन्माय दीन से भी जो है तो भी मायूस होते जा रहे हैं एक उम्मीद की किरण है ये इसम जो आने वाली नस्ल को बनाने का काम करें अल्लाह करे अल्लाह इनके अंदर वो तो जज्बा पैदा करे है लेकिन तमाम में दो चार दस की बात नहीं है सब में अगर तो ये बात आ जाए तो इन इल्म अल्लाह की सिफत है और इसके लिए काम करने में जो तो कामयाबी होगी तो अल्लाह की देन होगी उसका बहुत बड़ा एहसान होगा मुझे यहाँ बुलाया गया बोलने का मौका दिया बहुत इज्जत दी उसके लिए मैं इनका अदारे का शुक्रिया